Good morning everyone. So today we'll start with the first chapter of computer. But before starting with the chapter, I would like to tell you actually what is a computer. Computer, it is an electronic machine that can store, find and arrange information. It is made up of five parts: monitor, CPU, keyboard, mouse and speaker. CPU controls all the parts of the computer. Charles Babbage is known as the father of computer because he invented the computer. So now let us start the chapter. Uses of a computer. Difference between humans and computer. A human gets tired and needs rest. A computer never gets tired. See, over here it is telling that about the hour that we are human beings and we are comparing us with the computer. We do a lot of work and we get tired, but computer never gets tired. We can work on a computer for hours, but it will never get tired and it will never take rest. But we work for a short period of time and we need rest. Second difference is, a human cannot work as fast as a computer. A computer works very fast. We cannot work so fast like a computer does, but a computer does very fast. Like we do anything on a computer and we get the output immediately, but we cannot work so fast like a computer. A human can store limited information, a computer can store a lot of information. Like we can only store a bit of information, but a computer can store information in a large amount. It has no limits, it has nothing. It can store an amount, it can store information up to a wide variety. A human can make mistakes, a computer never will make mistakes. Like whenever we write in our notebook, we make so much of mistakes, we again erase it and we write it again. But in the computer what happens, it never make mistakes. A human can think and take decisions. A computer cannot think on its own. It works on human order. See, computer doesn't has any brain. It works according to us. Like computer ke pas koi brain nahi hota. Jitna hum log computer ko bolenge, computer utna hi work karta hai. Jitna hum log usko input denge, utna hi hum log ko output usse milega. But wo apne decisions khud se nahi le pata hai. We can make the decisions. We can do our own work, but a computer can't do any work until and unless we'll not give the input to the computer. A human has feelings and emotions. A computer doesn't have any feelings. We have feelings. We can think like now what we have to do and what not to do. But a computer can't think what to do and what not to do. A computer will work until and unless we sit on it. We can work for hours over there. It will never get tired. A human can think and take decisions. Like I told you earlier also, ki hum log soch sakte hain ki hum log ko kya karna hai. But computer nahi soch sakta ki ab usko kya karna hai. We'll come on the next topic, types of computer. A computer comes in different shapes and sizes. Let us learn more about them. See, there are many kinds of computer. You have also seen that laptop, it is small in size, and you have seen a desktop computer in the computer lab whenever you go, it is of big size. We'll first read about desktop computers. Desktop computers are big in size. These computers are kept on a desk. What is a desktop computer? In a computer lab, the computers which we have in the school, that are called desktop computers because they are always kept on the desk. They can't be moved easily. What is a desk? A desk is a table on which you study. A table on which a computer is kept. That is such a big computer that we cannot carry it easily anywhere. As compared to laptop, we can carry the laptop anywhere. If we are going somewhere out, even we can carry the laptop in our bag. They cannot be easily carried from one place to another. I told you now, like desktop computer cannot be carried from one place to another. Once it is kept on a desk, we have to work it there only.
laptops. Laptop computer are smaller in size. Laptop is smaller than the desktop computer and they can be carried out easily. Whenever we go anywhere, we can carry the laptop in our bag or we can carry it in our hand only and we can go. But we can't carry the desktop computer and go because a desktop is attached to such parts like we have that, like then we have need to carry the mouse, the keyboard, the CPU and everything we need to carry along with the desktop computer. Now we come on the next topic, tablets and smartphone. Actually, what is a tablet and what is a smartphone? Smartphone is the cell phone that we use. जो हम लोग अपने घर पे जो फोन यूज करते हैं मोबाइल फोन दैट इज कॉल्ड अ स्मार्टफोन. स्मार्टफोन लैपटॉप और डेस्कटॉप कंप्यूटर से और ज़्यादा ईजी होता है कैरी करना. व्हेनेवर वी आर गोइंग एनीवेयर हम लोग क्या करते हैं, फ़ोन को अपने पॉकेट में डाला और ईजिली कैरी कर लिया. हम लोग उसको हाथों में भी कैरी कर लेते हैं. एनी वेयर वी कैन कीप इट. इट इज़ वेरी स्मॉल इन साइज एंड टैबलेट इज ऑफ दिस मच साइज. टैबलेट कंप्यूटर्स आर स्मॉलर दैन द लैपटॉप. टैबलेट इज स्मॉलर दैन द लैपटॉप एंड लैपटॉप इज स्मॉलर दैन द डेस्कटॉप कंप्यूटर. They do not have a keypad or mouse. See what happens. Whenever we work on a desktop computer, we need a mouse to work. Whenever we work on a laptop, we have a touchpad over there to work. But what happens in the smartphones? We don't have any touchpad. We don't have any mouse or anything. It already has a screen that is called a touch screen. Like in phone, what we do? We don't need any mouse. हम लोग क्या करते हैं फ़ोन में, फ़ोन की ऑलरेडी जो स्क्रीन होती है वो एक टच स्क्रीन होती है कि हम लोग उसमें जो भी सिस्टम्स करेंगे ऑलरेडी वो वर्क करता है कंप्यूटर. सेम वैसे ही टैब होता है. स्मार्टफोन्स लेट यू मेक कॉल्स. स्मार्टफोन से हम लोग कॉल कर सकते हैं, सेंड मैसेजेस, वी कैन ऑल्सो सेंड दी मैसेजेस, वी कैन प्ले गेम्स, वी कैन स्टोर म्यूजिक एंड वीडियोज. जो जो काम हम लोग फ़ोन में करते हैं सेम वैसे ही हम लोग स्मार्टफोन में भी कर सकते हैं और हम लोग उसमें टैब में भी कर सकते हैं. दीज आर स्मॉलेस्ट कंप्यूटर. स्मार्टफोन्स और टैबलेट्स को हम लोग क्या बोलते हैं, स्मॉलेस्ट कंप्यूटर्स. ऑल द अबव मेंशन्ड कंप्यूटर्स कैन बी यूज्ड बाय अ सिंगल पर्सन एट अ टाइम. अगर हम लोग फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, सपोज मैं फ़ोन यूज़ कर रही हूँ, तो एट अ टाइम एक टाइम पे सिर्फ मैं उसको यूज़ कर सकती हूँ. मेरे साथ मीन्स कोई और नहीं यूज़ कर सकता. तो इट कैन बी ओनली यूज्ड बाय वन पर्सन एट वन टाइम. That is why these computers are called personal computers. That is why they are called personal computer or PC. क्योंकि वो उस time पे सिर्फ हमारे पास होता है computer. वो हमारा personal computer होता है. Now we'll come on the next topic. Uses of computer and at different places. Like what is the use of computer at a different place? कि means कंप्यूटर का हर एक एक अलग अलग प्लेस पे क्या यूज़ होता है. लाइक स्कूल में क्या यूज़ होता है, वील स्टडी डैट. टू टीच एंड टू लर्न कि कंप्यूटर से, सी वी हैव अ एग्जांपल ओवर है. व्हेनेवर वी गो टू द कंप्यूटर लैब, अगर मेरे को कोई चैप्टर समझाना होता है बाय चांस, व्हाट डू आई डू, आई टेक यू पीपल टू द लैब एंड एक्सप्लेन यू द चैप्टर ऑन द सिस्टम्स. दैट इज़ मोर ईजली एंड मोर प्रैक्टिकल बेस्ड. वह क्योंकि प्रैक्टिकल्स करके मोर इजीली आप लोगों को समझ में आता है, तो वो ज़्यादा इजी होता है आपको वाला चैप्टर लर्न करने में प्रैक्टिकल्स करके. सेकंड इज टू प्रिपेयर टाइम टेबल्स, क्वेश्चन पेपर्स एंड रिपोर्ट कार्ड्स. सी इन योर एग्जाम्स वट एवर क्वेश्चन पेपर्स यू गेट, वेयर डज इट कम फ्रॉम. हम लोग उसको पहले कंप्यूटर पर टाइप करते हैं तभी वो प्रिंटेड फॉर्म में आप लोग के पास आते हैं ना. What happens in the after the final exams, whenever you get the report card, what happens then? You get a report card, it is also printed, that also comes from the computer. Because हम लोग कंप्यूटर पर आपका रिपोर्ट कार्ड पहले बनाते हैं तभी तो एक वो प्रिंटेड फॉर्म में निकलता है ना. तो यही यूज़ होता है हमारा कंप्यूटर का स्कूल में. टू डू दी प्रोजेक्ट्स, सपोज कोई प्रोजेक्ट मिलता है हम लोग को स्कूल से, तो वो प्रोजेक्ट करने के लिए. टू कीप द रिकॉर्ड्स, मीन्स हम लोग को रिकॉर्ड रखना होता है. अब लाइक स्कूल में, आई गिव यू एग्जाम्पल, अब लाइक स्कूल में देर आर सो मेनी स्टूडेंट्स एंड वी नीड टू कीप द रिकॉर्ड ऑफ ईच एंड एवरी स्टूडेंट. सो वॉट वील डू, वी डोंट हैव सो मच मेमोरी डैट वी कैन मतलब सेव इट इन आर माइंड ऑफ लाइक द हिस्ट्री ऑफ ईच एंड एवरी स्टूडेंट. सो वॉट वी डू, वी कीप द रिकॉर्ड ऑफ ईच एंड एवरी स्टूडेंट इन द कंप्यूटर. दैट इज मोर ईजी to take it out whenever we need it. Home,
व्हाट इज़ द यूज़ ऑफ कंप्यूटर एट होम. सी अगर कंप्यूटर हमारे घर पे होता है तो हम लोग का उसका क्या यूज़ होता है. हम लोग उस पर गेम्स खेल सकते हैं, हम लोग उस पर सॉन्ग सुन सकते हैं, वीडियोज़ देख सकते हैं, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली हम लोग की हॉलीडेज़ होती हैं, विंटर वेकेशन, समर वेकेशन, तो जो भी हम लोग को हॉलीडे होमवर्क मिलता है तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग नेट यूज़ करके कंप्यूटर में हम लोग अपना हॉलीडे होमवर्क, अपने प्रोजेक्ट्स कंप्लीट कर सकते हैं. ये कंप्यूटर का यूज़ होता है हमारे घर पे. देन आफ्टर दैट ऑफिसेस टू टाइप, स्टोर एंड प्रिंट ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स. ऑफिस के जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो हम लोग को प्रिंट करने में इजी रहता है. सपोज़ एक ऑफिस है, एक कंपनी है, लाइक टी शर्ट की कंपनी है, हाँ, अगर वो एक दिन में 100 टी शर्ट्स मतलब बना रहे, मैन्युफैक्चर कर रहा है, हाँ, तो फिर अगर उसको रिकॉर्ड रखना है हर एक चीज़ का, अगर उसको बिल चाहिए कि ये वाली टी शर्ट्स कौन कौन सी शॉप्स पे हमारी डिलीवर हो रही है, कहाँ कहाँ पे ये हमारी टी शर्ट्स जा रही है, उसको हर एक चीज़ का उसका पूरा मंथली रिकॉर्ड चाहिए, हर एक टी शर्ट का बिल चाहिए, शॉप्स का बिल चाहिए, तो वो क्या करेगा, उसका वो रिकॉर्ड ऑफिस में बनाएगा. ऑफिस में अगर उसको रिकॉर्ड बनाना होगा तो वो कैसे बनाएगा, विद दी हेल्प ऑफ अ कंप्यूटर. अगर कंप्यूटर नहीं होगा तो ही नॉट बी एबल टू मेक द बिल. सो दैट इज़ वाई कंप्यूटर इज़ वेरी नेसेसरी टू कीप द रिकॉर्ड ऑफ द एम्प्लॉयज़. लाइक सो मेनी एम्प्लॉयज़ आर वर्किंग ओवर देयर, लाइक वहाँ पे उस ऑफिस में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं. अगर हम लोगों को उनका पूरा एक रिकॉर्ड चाहिए कि इस मंथ में इस एम्प्लॉय के पास सैलरी गई या फिर नहीं गई, तो उसका पूरा ईयरली अगर हम लोग को एंड में कभी आके रिकॉर्ड देखना है तो वेयर वी विल कीप इट, वील कीप इट इन द कंप्यूटर सो दैट वी कुड ईजली गेट इट. आफ्टर दैट वील कम टू बैंक्स. What happens in the bank? See, many of you must have been to the bank. हाँ, bank में हमेशा देखा होगा computers होते हैं. What happens there? जब भी हम लोग cash withdraw करवाते हैं, means cash हम लोग निकालते हैं या फिर cash हम लोग जमा करते हैं, तो हम लोग का जितना भी record होता है पूरा, कितनी बार हम लोग ने cash withdraw करा, कितनी बार हम लोग ने cash को क्या करा, किसको आगे forward करा, जो भी करा, तो उसका पूरा हमारा record, हमारी पूरी history कहाँ पर जाके save होती है, कंप्यूटर्स में सेव होती है ना, ताकि हम लोग कभी भी बैंक जाते हैं, हम लोग को पूरा रिकॉर्ड चाहिए, तो हम लोग आके जाके कहाँ पे हम लोग को मिलेगा, कंप्यूटर में सेव रहेगा डेटा, तभी हम लोग को पूरा रिकॉर्ड मिलेगा उसका. तो कीप द रिकॉर्ड ऑफ द कैश, कि एक दिन में कितना कैश आ रहा है बैंक में, उसका रिकॉर्ड हम लोग कंप्यूटर में रखते हैं. टू विदड्रॉ मनी फ्रॉम द ATM, अगर हम लोग ATM जा रहे हैं, सपोज़ अगर हम लोग ने अपने अकाउंट से इतने पैसे निकाले हैं ATM जाके, उसका भी तो रिकॉर्ड होना चाहिए ना कि हमारे अकाउंट से पैसे निकल रहे हैं, तो उसका रिकॉर्ड हम लोग कहाँ पे मेंटेन कर रहे हैं, वो सब हम लोग का काम कंप्यूटर करता है. हॉस्पिटल्स में जाते हो आप लोग, व्हेनेवर यू गो टू अ हॉस्पिटल टू मीट एनी डॉक्टर, हाँ, यू नीड एन अपॉइंटमेंट, हम लोग को अपॉइंटमेंट लगवाना होता है. व्हाट यू डू, जाते हो वहाँ पर, क्या करती है नर्स, सबसे पहले आपको अपॉइंटमेंट देती है, हाँ, आपकी सारा डेटा, आपका नेम, एज, सब कुछ फीड करती है कंप्यूटर पे, हाँ. तो यहाँ पे कंप्यूटर बहुत ज़्यादा नेसेसरी है हर एक पेशेंट का रिकॉर्ड रखने के लिए, कि लाइक एक डे में कौन सा पेशेंट आया और उसने कौन से डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लिया, इसका रिकॉर्ड रखना बहुत ज़रूरी होता है. टू प्रिपेयर मेडिकल रिपोर्ट, सपोज़ डॉक्टर ने आपको कहा कि लाइक यू आर सफरिंग विद दिस एंड आई नीड योर रिपोर्ट, तो आपने टेस्ट करवाया तो उसकी रिपोर्ट आपको एक प्रिंटेड फॉर्म में मिलती है, तो वो प्रिंटेड फॉर्म में रिपोर्ट कैसे आती है, आपकी रिपोर्ट्स बनती है कंप्यूटर पे तभी आपके पास वो प्रिंटेड फॉर्म में आती है ना. शॉप्स एंड मॉल्स, यू गो टू दी शॉप्स, यू गो टू दी मॉल्स, यू गेट अ प्रिंटेड बिल फ्रॉम देयर, हाउ कम, यू परचेज अ टी शर्ट फ्रॉम देयर सपोज, हाँ, नाउ यू विल गो फॉर गो टू दी बिलिंग सेंटर, व्हाट यू विल डू, ही विल आस्क यू ऑल दी एंट्रीज, your name and everything, after that he'll give you a bill, that printed sort of bill will you'll get from the computer. जब हम लोग कंप्यूटर में ये सब देते हैं अपना रिकॉर्ड, अपनी पूरी बिलिंग करवाते हैं, तो ये क्या होता है, हम लोग को एक प्रिंटेड फॉर्म में मिलता है. एयरपोर्ट्स एंड रेलवेज, एयरपोर्ट्स में क्या होता है और रेलवेज में क्या होता है, आप बाहर ट्रैवल करते हो, यू आर गोइंग समवेयर, सो व्हाट हैपेंस ओवर देयर, कि आप लोग देखते हो कि आप लोग टिकट बुक करवाते हो, आपको वाली टिकट कहाँ मिलती है, प्रिंटेड फॉर्म में एक मिलती है, कि सपोज़ क्या होता है, आजकल तो क्या हो गया है कि हम लोग को टिकट्स फ़ोन में आ जाती हैं, बट सपोज़ अगर आपको वही फ़ोन वाली टिकट निकलवानी होती है तो आप लोग कहाँ से निकलवाते हो, कंप्यूटर की हेल्प से निकलवाते हो ना. सो मीन्स यू आर गेटिंग द पॉइंट ओवर हियर, कि कंप्यूटर
कितना ज़्यादा हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है कि लाइक इन टुडेज लाइफ देर इज़ नथिंग विदाउट कंप्यूटर. कंप्यूटर इज़ द फास्टेस्ट मीन्स, मीन्स हम लोग को इतना हेल्प करता है कंप्यूटर हर एक चीज़ मेंटेन करने में, हम लोग का हर एक रिकॉर्ड रखने में, कि मीन्स हम लोग के कितने टेंशन्स कम हो गई हैं कि हम लोग को कुछ भी अपने माइंड में नहीं रखना पड़ता क्योंकि सब कुछ कंप्यूटर अपने पास डेटा सेव रखता है. एंड कभी भी अगर हम लोग को वो डेटा चाहिए होएगा, कभी कुछ भी चाहिए होएगा, तो वो डेटा हम लोग अपने कंप्यूटर से निकाल सकते हैं. सो वी आर डन विद द चैप्टर ओवर हियर. आई विल बी गिविंग यू मोर एक्सरसाइजेस रिलेटेड टू दिस चैप्टर. आई होप यू विल रीड दिस चैप्टर थरली, एंड इफ एनी डाउट्स यू कैन क्लियर इट विद मी. थैंक यू.